हाय गाइस, तो कैसे हैं आप लोग। तो स्पार्क शैडो गेमिंग पे आपका स्वागत है। और हमने हमारे आसपास वाले मार्केट से हमने एक कीबोर्ड खरीदा है। उसका नाम है लाइटेक स्टैंडर्ड कीबोर्ड। बजट कीबोर्ड है। उसका मॉडल नंबर है KB01 और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। अभी मैं तुम्हें इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। स्टैंडर्ड कीबोर्ड लिखा हुआ है और इधर लिखा हुआ है एक्सेलेंट वैल्यू फॉर मनी, क्लिक लाइफ अप टू 5 lakhs टाइम्स, प्लग एंड प्ले नॉइस प्लेस टाइपिंग, विंडोज 8, USB 3.0 और USB इसका। और इसकी प्राइस है 449 रुपीज़ ओनली, इंडियन रुपीज़। ओके, तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है। अभी इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। अभी हम इसको बाजू में कर देते। तो काफ़ी अच्छा कीबोर्ड है, मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा है। बहुत बड़ी केबल भी है, लाइवटेक इधर लिखा हुआ है। और नॉर्मल कीबोर्ड है, अपना ऑफिस यूज़ के लिए काफ़ी अच्छा हो सकता है अपने आपकी जगह। तो लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब।